हेलो फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर मेघा झा। यदि आपको किसी भी प्रकार की खांसी हो, खांसी चाहे एक्यूट हो या क्रॉनिक हो, ये दवा B33 बहुत अच्छा काम करती है। किसी भी प्रकार की खांसी में बेक्सॉन कंपनी की आती है। इसे 15 बूंद आधे कप गुनगुने पानी के साथ लेना है 4 टाइम। आपकी किसी भी प्रकार की खांसी हो, ये एक्यूट हो या क्रॉनिक हो, बहुत अच्छा काम करती है और आपका खांसी बिल्कुल ठीक हो जाता है। दवा एक बार और हम आप लोगों को दिखा देते हैं। B33 बेक्सॉन कंपनी की आती है। ये बहुत अच्छी दवा है, कफ ड्रॉप, जो आपके एक्यूट और क्रॉनिक खांसी को बिल्कुल सही कर देती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।